बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोच और फ़िक्र के नए ज़ाविये, नए अंदाज़, इस्लामी निज़ाम सेहत के साथ डॉक्टर जमील महरवी आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज आपसे बात करेंगे हम नज़ला, ज़ुकाम, फ़्लू और ये बलगम, रेशा, केरा, नाक के गदूद बढ़ना, टॉन्सिल्स और इन चीज़ों पे ये होता क्यों है। जब हम बलगमी रतूबात वाली चीज़ें ज़्यादा खाते हैं, जब हम चावल, आलू, गोभी, मटर और बच्चे हमारे जो हैं वो बहुत ज़्यादा सलेंटियाँ और चिप्स और इस तरह की चीज़ें खाएंगे तो फिर बलगमी रतूबात ज़्यादा बनेंगी। उससे क्या होगा? नज़ला, ज़ुकाम, फ़्लू। बलगमी रतूबात जब हमारे दिमाग में पहुंचती हैं तो वहाँ ज़रूरत से ज़्यादा जब होती हैं तो हमारे साइनसेस खुलते हैं और वो बाहर निकलना शुरू हो जाते हैं। आँखों से पानी आना, बहना, नाक से पानी बहना, हलक में पानी का आना, गिरना, ये बहना ज़रूरी है। हम इसको बीमारी समझ के फौरी तौर पर हम पेन किलर लेते हैं, एंटी एलर्जी लेते हैं या एंटीबायोटिक्स लेते हैं, तो हम साइनसेस ब्लॉक कर लेते हैं और फिर हम खांसना शुरू हो जाते हैं। फिर हम कहते हैं नज़ला रुक गया, जम गया और हमारी तकलीफ़ बढ़ गई है जी, अब तो हमें खांसी भी आना शुरू होगी। फिर उसका अंग्रेज़ी तरीका इलाज में जो गलत दवाइयाँ खा खा के हम आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को दमे तक पहुँचा लेते हैं। नज़ला, ज़ुकाम, आजकल जैसे मौसम आ रहा है, सर्दी शुरू हो रही है, 3 चीज़ें ख़वातीन को चाहिए घर में बनाकर हर वक्त मौजूद हो। 1 पाव आप सौंफ ले लें, उसको खुशक तवे के ऊपर ज़रा गर्म करें और सब्ज़ रंग की होती है सौंफ, इसको जब आप फ्राई करें तो जब ये हल्की सी ब्राउन हो तो आप फ़ौरन तवे से इसको शिफ्ट कर लें, ये काली ना हो या जले ना। उसके बाद 1 पाव ताज़ा बादाम तोड़कर उनकी ताज़ा गिरियाँ निकालनी है, उनका वज़न करना है 1 पाव, उनको भी तवे पे थोड़ा सा गर्म करके नीचे उतार लें। काले चने भुने हुए ले लें, बाज़ार से मिल जाएंगे, उनको लेकर तवे पे रख के थोड़ा सा गर्म कर लें और उनको भी नीचे उतार लें। 3 चीज़ें हैं, सौंफ, बादाम की गिरी और काले चने भुने हुए। तीनों चीज़ों को आप जो है वो गर्म करके उसके बाद इसको चट्टू वट्टे में कूट के आप इसको दड़ा कर लें या पाउडर सा बना लें, इनको मिक्स कर लें और ये शीशे के किसी जार में इसको घर में रख छोड़ें। जैसे ही किसी को नज़ला, ज़ुकाम, फ़्लू की पोजीशन बने, आप उसको 1-2 चम्मच, आधा चम्मच, बच्चे का, बड़े का, उस हिसाब से उसको रात को सोते वक्त खिलाएं। जिसके बाद वो कोई चीज़ खाए पिए नहीं तो सुबह तक ज़ुकाम ठीक होगा। किसी डॉक्टर की, किसी दवाई की, किसी टीके की, एंटी एलर्जी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन जब हम वहाँ जाके गलत इलाज करवाएंगे तो फिर दमे तक जाएंगे। फिर नज़ला, ज़ुकाम आप देख लें, बहुत सारे बच्चों के गले ख़राब, टॉन्सिल्स हुए पड़े हैं और इसी तरह से बहुत सारों के नाक के गदूद बढ़े हुए हैं। डॉक्टर उनको कहता है नाक की हड्डी बढ़ गई हुई है, जबकि नाक के अंदर हड्डी कोई नहीं होती, पॉलिमनेजल्स गदूद होते हैं जो बढ़ते हैं। और उसको हमें क्या करना है, हम उसका अगर इलाज करवाएं तिब्बी तरीका इलाज से, हर्बल से, तिब्ब नबवी से, तो नाक के गदूद ठीक हो सकते हैं, बार बार ऑपरेशन करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी तरह से टॉन्सिल्स होते हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1500 साल पहले फरमाया कि अपने बच्चों के गले ना दबवाएं, ना कटवाएं। आपके पास कुश्ते शीरी, कुश्ते हिंद मौजूद है। अब ये कुश्ते शीरी, कुश्ते हिंद से दवाई कैसे बनेगी ये हकीम जानता है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया कि गले ना कटवाएं, क्योंकि आप क़यामत तक के लिए नबी हैं। इस दौर में जिसमें मैं आपसे आज बात कर रहा हूँ, आप देखें कि ऑपरेशन ही ऑपरेशन हुए पड़े हैं। बच्चों के टॉन्सिल्स के डॉक्टर ऑपरेशन करवाई जा रहे हैं और कितने नुकसानदेह हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1500 साल पहले फरमा दिया। तो हमें नबी की बात को प्रायोरिटी देनी है, इस डॉक्टर की बात नहीं माननी जिसने 50,000, 1 लाख, 1.5 लाख रुपये लेकर सिर्फ पैसों के लिए ऑपरेशन करना है और उसके बाद स्टिमुलेटिंग हार्मोन और कई सारे मसले उस बच्चे के अंदर आएंगे जिसका हमें अंदाज़ा भी नहीं है। तो अल्लाह ताला के निज़ाम सेहत और तिब्ब नबवी की तरफ आएँ। हर बीमारी का इलाज मौजूद है। दमा हो, नज़ला, ज़ुकाम, बलगम, रेशा हो, केरा हो, इवन दमा हो, इनहेलर लेते हों, नेबुलाइज बार बार करवाते हों या फेफड़ों के कैंसर तक काम पहुंच चुका हुआ हो, अल्लाह ताला के निज़ाम में बेहतरीन इसका इलाज मौजूद है। लेकिन हम उसको छोड़कर हम वहाँ जहाँ नज़ले ज़ुकाम की कोई दवाई आज तक दरियाफ़्त ही नहीं हो सकी, मतलब ये अंग्रेज़ी तरीका इलाज जिसके हम पैरोकार हुए पड़े हैं, उसके अंदर एंटी वायरल कोई नज़ले की दवाई आज तक ईजाद नहीं हो सकी। पर अंदाज़ा कर लीजिए, इतने बड़े बड़े अस्पताल, इतना बड़ा कुछ और इतना बड़ा सब कुछ दिखाने के वो वाली बात है। हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, लेकिन हमने उसको ये समझा हुआ है।
तो उस हवाले से ये जो मसाइल है ना, हमें दमे के, खांसी के, चेस्ट इन्फेक्शन, नज़ला, ज़ुकाम, बलगम रेशा, केरा और इससे आगे कई सारे जो मसाइल पैदा होते हैं, ये नहीं होंगे अगर हम अपने आप को ठीक कर लें। और ये जो मैंने आपको नुस्खा बताया, ये नुस्खा अगर आप बना कर रखें और वैसे ही अगर आप रोज़ाना सर्दियों में बच्चों को शाम को, खुद भी बड़े भी सारे, अगर रात को खा के सोया करें तो नज़ला ज़ुकाम वैसे ही नहीं होगा, सर्दियों के सीज़न बहुत अच्छा गुजरेगा। डॉक्टर जमील महरवी को इजाज़त दीजिए, फिर इंशाल्लाह आपसे बात होगी। आप हमारा ये पेज लाइक करें, आप इसको वीडियो क्लिप को दूसरों के साथ शेयर कीजिए और उसके बाद जहाँ पे इसको सब्सक्राइब भी करें और ख़ास तौर पे जहाँ पे घंटी का निशान है उसको ज़रूर दबाइए ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो जो है वो भी आप तक पहुँचती रहे। बहुत शुक्रिया।